इंजन के साउंड सुनिए दोस्तों, इस बाइक के अंदर इंजन के अंदर से कितने साउंड आ रहे हैं खड़खड़ाहट के, ये देखिए। इस बाइक को हमारे कस्टमर भाई ने दिखाया किसी मैकेनिक को, तो उन्होंने बोला भाई इसका इंजन में काम होना है, इसमें 2 से 3 हज़ार रुपये का खर्चा आएगा। तो दोस्तों इस आवाज़ को हम बिल्कुल 10 रुपये के अंदर बंद करेंगे। इस बाइक के जो साउंड होंगे दोस्तों एकदम मक्खन हो जाएंगे, सुन हो जाएंगे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज हमारे गैराज में आए हुए हैं स्प्लेंडर प्लस वर्जन 3 मॉडल। तो इसके इंजन के अंदर से दोस्तों बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रहे हैं। तो पहले मैं आपको दिखा दूं इस बाइक के इंजन के अंदर से किस तरह से साउंड आ रहे हैं। तो बाइक को पहले कर लेते हैं दोस्तों स्टार्ट, और देखिएगा इसके इंजन के अंदर से किस तरह से साउंड आ रहे हैं, ये देखिएगा। और दोस्तों इसकी रेस लेते हैं तो वो साउंड ऑटोमेटिक बंद हो जा रहे हैं, ये देखिएगा। रेस लेने पर वो साउंड बंद हो जा रहे हैं। और दोस्तों जैसे ही हम अपनी बाइक का रेस छोड़ रहे हैं तो फिर से वो साउंड आ जा रहे हैं किट किट करके, ये देखिएगा। जैसे रेस लिया साउंड बंद, और रेस छोड़ने पर दोस्तों वो साउंड वापस। इस बाइक को हमारे कस्टमर भाई ने किसी मैकेनिक को दिखाया तो उन्होंने 2 से 3 हज़ार रुपये का इसके अंदर मोटा खर्चा बता दिया है। इस बाइक के अंदर दोस्तों हम 10 रुपये खर्च नहीं होने देंगे और बाइक के साउंड बंद करेंगे। पहले बाइक को बंद करेंगे और उसके बाद में दोस्तों इसका जो मैग्नेट है इसको हम बाहर निकालेंगे। चलिए इसका पहले हम मैग्नेट खोल लेते हैं। मैग्नेट का बोल्ट खोलने के बाद दोस्तों इसका जो मैग्नेट पुलर होता है इसको हम मैग्नेट के अंदर लगाएंगे। और दोस्तों मैग्नेट पुलर की मदद से जो अपनी बाइक का ये मैग्नेट होता है ये हमें बाहर निकालना होता है। तो चलिए पहले इसका मैग्नेट भी हम बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद में इसके साउंड बंद करेंगे। कुछ इस तरह से मैग्नेट बाहर आ गया है। इसके अंदर दोस्तों अभी ऑयल है मैग्नेट पर। पहले इस ऑयल को हम मैग्नेट से अलग करेंगे। तो चलिए पहले जो मैग्नेट है इसको हम पेट्रोल की मदद से धो लेते हैं, यानी कि इसके अंदर जितना भी ऑयल जो मोबिल होता है वो जमा है उसको हम साफ़ करेंगे। कुछ इस तरह से मैग्नेट के अंदर मोबिल जो है वो साफ़ करेंगे, ब्रश की मदद से हम इसको धो लेते हैं। तो दोस्तों इतने हम इसको साफ़ करते हैं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना है और घंटी के निशान को आपको ऑल पे सेट कर देना है। इस तरह की वीडियो हम जब भी डालेंगे सबसे पहले आपके पास आ जाएगी। तो दोस्तों कुछ इस तरह से अपनी बाइक का जो मैग्नेट था वो हमने पेट्रोल की मदद से धो लिया और इसके अंदर हमें एयर मारनी है, क्योंकि दोस्तों पेट्रोल अंदर चला जाता है। एयर की ही मदद से जो अपना पेट्रोल है वो बढ़िया होकर के बाहर आ जाएगा, निकल जाएगा। और इस मैग्नेट को दोस्तों हम साफ़ कर लेते हैं दोबारा से कपड़े से, क्योंकि इसके अंदर हमने एयर मारी है, ऑयल और पेट्रोल थोड़ा बाहर आया है। कपड़े से साफ़ करने के बाद दोस्तों इस मैग्नेट को हम देखिएगा कितना साफ हो गया है ये। इस मैग्नेट को अब हम धूप में रख देंगे आधे घंटे के लिए। चलिए इतने एक काम और कर लेते हैं। जो अपनी बाइक में ये स्टार्टिंग कोयल होती है इसके दोनों स्क्रू हमें लूज करने हैं, साइड बाई साइड दोनों स्क्रू लूज कर लेने हैं। और अपनी स्टार्टिंग कोयल को नीचे कुछ इस तरह से पुश करने के बाद ये दोनों स्क्रू हमें दोस्तों टाइट कर देने हैं, कुछ इस तरह से टाइट कर देंगे। और नीचे वाले भी बोल्ट चेक कर लेंगे। और दोस्तों इस कोयल पे भी हमें एयर मारनी है, जितनी भी इसकी गंदगी है वो हमें अच्छे से साफ करनी है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हैं हमें छोटा सा कमेंट करके ज़रूर बताना है। दोस्तों अपनी बाइक का जो मैग्नेट था वो सूखने के बाद आ गया है। ये यहाँ पर दोस्तों इसका थोड़ा गैप हो जाता है, इसकी वजह से जो इसकी मैग्नेट होती है वो ढीली हो जाती है। तो हमें करना क्या, पहले हमें LP बॉन्ड लेना है, उसके बाद हमें रेता या फिर आपको सीमेंट यूज करना है। इस खाली जगह पर हमें कुछ इस तरह से रेता या फिर सीमेंट हमें लगाना है और फिर से इसके ऊपर हमें LP लगानी है कुछ इस तरह से, ये देखिएगा। इसकी दोस्तों ये कुछ इस तरह से 4 मैग्नेट इसके अंदर लगी होती हैं, ये ढीली हो जाती हैं। तो इसकी वजह से जैसे ही अपनी बाइक RPM पे जाती है यानी कि स्लो में जाती है तो इसके अंदर से खड़खड़ खड़खड़ इस तरह से साउंड आने लगते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे थे। तो कुछ इस तरह से यहाँ पर हम LP लगाएंगे और इसके चारों हिस्से में हमें रेता या फिर हमें सीमेंट लगाना है। और कुछ इस तरह से जो अपनी बाइक की मैग्नेट थी ये बिल्कुल जाम हो जाएगी और बाइक के अंदर भी कोई साउंड नहीं रहेंगे। तो चलिए कुछ इस तरह से यहाँ पर हम LP लगा करके इसके अंदर सीमेंट या रेता लगा लेते हैं। और कुछ इस तरह से दोस्तों ये हमें चारों मैग्नेट के साथ करना है। चारों मैग्नेट के हिस्सों पर हमें LP लगा करके रेता या फिर सीमेंट यूज करना है। इससे क्या होगा दोस्तों, जो मैग्नेट ढीली हो जाती है वो टाइट हो जाएगी और साउंड करना बिल्कुल दोस्तों ये बंद कर देगी। तो चलिए जो अपना मैग्नेट था वो फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अब इसको दोस्तों हम बाइक के अंदर लगाएंगे और आपको जो इसके साउंड थे दोस्तों वो सुनाएंगे। तो चलिए इस पहले मैग्नेट को इसके अंदर लगा लेते हैं। इसका दोस्तों एक बोल्ट होता है 14 नंबर का, इस बोल्ट को भी हम मशीन की मदद से कर लेंगे टाइट। तो दोस्तों फाइनली अपनी बाइक कंप्लीट हो चुकी है। अब बाइक के साउंड सुनाने का नंबर आ गया है। तो बाइक को पहले स्टार्ट करेंगे दोस्तों और इसके साउंड सुनाएंगे। बाइक को करेंगे स्टार्ट, ये देखिएगा बाइक अपनी स्टार्ट हो गई है और आप इसके साउंड सुनिए।
बिल्कुल मस्त हो गई। आप कितनी भी रेस लो, कितनी भी आरपीएम पे जाने दो, कितनी भी रेस छोड़ दो, आपकी बाइक के अंदर से साउंड बिल्कुल नहीं आने वाले। जैसे कि आप सुन पा रहे होंगे एकदम मस्त साउंड हो गए हैं बाइक के अंदर। तो दोस्तों आप जब भी किसी बाइक में काम कराएं तो अच्छे मैकेनिक से कराएं, क्योंकि दोस्तों खराब मैकेनिक आपकी बाइक को और भी ज़्यादा ख़राब कर सकता है। तो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।